इस बार कातिल पांडा एक बत्तख को किडनैप कर लेता है। वह उसे अपने घर लेकर आता है, उसे नहलाता है और बहुत प्यार से रखता है। लेकिन एक दिन वह पांडा उसके जूस में जहर मिला देता है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। लेकिन उसे देखने से पहले बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी। बस तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और कमेंट में जय मां सरस्वती लिखना होगा। फिर पांडा उस बत्तख को काटता है, उसे पकाता है और अपने दोस्त टाइगर को बुला लेता है। इसके बाद पांडा और टाइगर पार्टी करते हैं। अगर आपको कातिल पांडा की ये कहानी पसंद आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।